कविता केवल जीवन के रंगों की बात नहीं है। कविता केवल जीवन के रंगों की बात नहीं है, वो मृत्यु की चुप्पियों को भी स्वर देती है। वो मृत्यु की चुप्पियों को भी स्वर देती है। आज मैं ऐसी रचना प्रस्तुत कर रही हूँ जो एक कवि की कल्पना है। यहाँ वो अपनी मृत्यु को अपने सामने देख रहा है, जहाँ वो अपनी मृत्यु को अपने सामने देख रहा है। और इसका शीर्षक है मेरी अंतिम विदाई। वो देखो मेरी अंतिम विदाई का सामान लाया जा रहा है, कि वो देखो मेरी अंतिम विदाई का सामान लाया जा रहा है। बुलाया जाता था मुझे अनगिनत नामों से कभी, बुलाया जाता था मुझे अनगिनत नामों से कभी। आज कभी मिट्टी तो कभी लाश बुलाया जा रहा है। वो देखो मेरी अंतिम विदाई का सामान लाया जा रहा है। कवि सोच रहा है कि सोच क्या रहा है, वो देख रहा है अपने मरने के बाद कि उसकी कलम थक गई है, कि उसकी कलम थक गई है चलने से। कविताएं भी चुपचाप कोने पर बैठी हैं। उसकी कलम थक गई है चलने से, कविताएं भी चुपचाप कोने पर बैठी हैं। सब जो कभी आंधी की तरह बहते थे, सब जो कभी आंधी की तरह बहते थे, आज उन्हें भी सुलाया जा रहा है। वो देखो मेरी अंतिम विदाई का सामान लाया जा रहा है। वो देखो मेरी अंतिम विदाई का सामान लाया जा रहा है। जिस देह ने उम्र भर बोझ उठाया सबका, जिस देह ने उम्र भर बोझ उठाया सबका, आज उसे ही चार कांधों पर उठाया जा रहा है। वो देखो मेरी अंतिम विदाई का सामान लाया जा रहा है। एक बात मैं जानता हूँ, कुछ पत्नी के लिए भी वो बोलना चाहता है अंत में, कि मेरी किताबों में छुपा पन्ना एक खोलना तुम, मेरी किताबों में छुपा पन्ना एक खोलना तुम। शायद कोई अधूरी कविता मिल जाए, शायद कोई अधूरी कविता मिल जाए। मेरे तकिए पे रखी कुछ सांसें, मेरे तकिए पे कुछ रखी सांसें, आज भी तुम्हारे नाम की माला को पिरोया जा रहा है। वो देखो मेरी अंतिम विदाई का सामान लाया जा रहा है। लेकिन मैं एक बात जानता हूँ, लेकिन मैं एक बात जानता हूँ, मृत्यु मेरा अंत नहीं है। लेकिन मैं एक बात जानता हूँ कि मृत्यु मेरा अंत नहीं है, वो बस मेरी अंतिम रचना है जिसे मैं खुद जी रहा हूँ। वो बस मेरी एक अंतिम रचना है जिसे मैं बस जी रहा हूँ, पंक्ति दर पंक्ति, श्वास दर श्वास, क्योंकि मैं कवि हूँ। मैं मृत्यु को भी कविता बना सकता हूँ, क्योंकि मैं कवि हूँ। मैं मृत्यु को भी कविता बना सकता हूँ। और जब मैं जा रहा हूँ तो सिर्फ मेरा शरीर जा रहा है, मैं नहीं। शब्द रहेंगे सदा के लिए, यही है मेरी अंतिम विदाई। जहाँ मैं मौन हूँ वहाँ दुनिया बोल रही है, जहाँ मैं मौन हूँ वहाँ दुनिया बोल रही है। जहाँ मैं ठहरा हुआ हूँ वहाँ दुनिया चल रही है। जहाँ मैं समाप्त हूँ पर समाज शुरू हो गया है। मैं कवि हूँ, मुझे मरने के बाद भी जीना आता है। मैं कवि हूँ, मुझे मरने के बाद भी जीना आता है। चंद लाइनें बिल्कुल छोटी सी हैं, 4 लाइनें पिता के लिए। कहते हैं भगवान हर जगह नहीं होता है, तो वो पिता के रूप में हमारे लिए भेजते हैं। मतलब जीवन जीना कैसे सीखते हैं, मैंने अपने पिता से बहुत अच्छे से सीखा है। तो उनके लिए आज मेरी कविता उनके ही नाम है। शीर्षक है पिता है तो जीवन सरल सा लगे। थोड़ा तरन्नुम में पढ़ेंगे, बहुत छोटी सी है। पिता है तो जीवन सरल सा लगे, पिता है तो जीवन सरल सा लगे, हर कांटा भी जैसे कमल सा लगे। पिता है तो जीवन सरल सा लगे, हर कांटा भी जैसे कमल सा लगे। वो चुपचाप देते हमें रोशनी, वो चुपचाप देते हमें रोशनी, अंधेरा भी हमको गज़ल सा लगे, अंधेरा भी हमको गज़ल सा लगे। पिता है तो जीवन सरल सा लगे, पिता है तो जीवन सरल सा लगे। वो थकते रहे हम संवरते रहे, वो थकते रहे हम संवरते रहे, हम उड़ते रहे वो बिखरते रहे, हम उड़ते रहे वो बिखरते रहे।
जो आँखों से अश्रु बहा भी न पाए, जो आँखों से अश्रु बहा भी न पाए, वो दुख में भी खुशियाँ लुटाते रहे। जो आँखों से अश्रु बहा भी न पाए, वो दुख में भी खुशियाँ लुटाते रहे। पिता है तो जीवन सरल सा लगे, हर कांटा भी जैसे कमल सा लगे। मैं बेटी तुम्हारी हूँ छोटी सी गुड़िया, मैं बेटी तुम्हारी हूँ छोटी सी गुड़िया, कहते थे मुझको बातों की पुड़िया। मैं बेटी तुम्हारी हूँ छोटी सी गुड़िया, कहते थे मुझको बातों की पुड़िया। कांधे लोरी सुनाना कभी गीत गाना, लोरी सुनाना कभी गीत गाना, वो कांधे पे तेरे मैं सपने सजाती, वो कांधे पे तेरे मैं सबसे सपने सजाती। वो पापा की गोदी प्यारी लगे, वो पापा की गोदी प्यारी लगे। पिता हैं तो जीवन सरल सा लगे, पिता हैं तो जीवन सरल सा लगे, मुझे हर कांटा कमल सा लगे। बहुत बहुत धन्यवाद।